हेलो नमस्ते आप सभी को। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और मैं भी हूँ बढ़िया। और मैं उत्तराखंड के छोटे से गांव गौरीमापी से। सुबह का टाइम है और आज मेरी शुरुआत दुकान से ब्लॉग बनाने की। और सर्दियों का मौसम है और अंदर रहने का मन नहीं करता, मन करता है कि धूप में बैठे रहे। तो चलते हैं फिर धूप में भी बैठने के लिए, काम भी करते हैं और धूप भी सेकते हैं। ये सूट है मेरे और इनमें मुझे तुलपन करनी है। काम बहुत भारी होता है। सर्दियों का सूट चलो एक तो हो गया, अब दूसरा रह गया। ये हो गई मेरे सूट में तुलपाई। और वीडियो में तो इसका ब्लू कलर आ रहा है पर ऐसा ये ग्रीन कलर है और पता नहीं क्यों कुछ अलग आ रहा है। ये तो दिखाई दे रहा है सेम जैसा है। चलो अब इनमें प्रेस करने की ज़रूरत है, फिर हो गए हो रेडी। गाइस आज मैं देखा छोटे छोटे पपीते लगे हुए हैं और इधर से ये बड़े नहीं हो रहे और ये तो पक गया है। ये बड़े तो नहीं हो रहे, बस इतने के इतने ही है। और फिर यार ये भी थोड़ा पका हुआ है और इसको भी तोड़ लेती हूँ। देख रहा, देख सड़ा हुआ है, देख रहा खराब होने लग गया इधर से। है इसकी वजह से ढका हुआ था ना तो दिख रहा भी नहीं था। चलो भाई 2 पपीते तो हो गए, वो भी छोटे छोटे हैं। मम्मा ने पेड़ ही तोड़ दिया, पेड़ ही टूट गया और तोड़ दिया। ये बड़ा है, ये तो खराब हो गया, इसको रहने देते हैं बीच के लिए। और दिखाई दे रहा प्रिया का छोटे छोटे तो देखा बस ऐसे करने लगी। इस वाले को बीच के लिए रखती हूँ। तो निकल गए मेरे पपीता और बैंगन, क्योंकि पतिदेव जी तो घर पे है नहीं, 2-4 दिन के लिए बाहर जा रखे हैं। बैंगन नहीं खाते हैं तो हम तो खाते हैं, बैंगन बनाएंगे। उनकी वजह से हम भी नहीं खा सकते थे बैंगन, तभी तो वही ख़राब हो गई है। उनका हाथ तोड़ लेते हैं। अपने हाथ से लगाया हुआ, ये अपने हाथ से तो नहीं लगाया था, ये पेड़ पर अपना भी जम गया था। और देखते हैं कैसा होता है। नैन्सी का फेवरेट फ्रूट है इसलिए नैन्सी आ गई। मीठा होता है कि है कि नहीं। देखो ये तो खुशबू ही सूंघती है बस, इसको इतना अच्छा लगता है ना पपीता, बहुत पसंद है इसको। देखो बस ये तो एक बार देंगे नहीं ना, मैं इसको क्या करती है फिर है। देखो बोलती है 2 मुझे एक तो मूंगफली और पपीता तो बहुत ही पसंद है इसे। खाना ऐसा खाती नहीं है, बस पपीता ही दे वाला है। दे ऐसा क्या नहीं दे
देंगे, सबर रख, अभी देंगे। नजरे देख उसकी नजरे। बस कर, ऐसा करिए। अरे कर रही है कुत्ता, ऐसा कर। है खाली है, बीज भी नहीं है। चलो मैं धो के लाती हूँ नैन्सी, तू तो खा देगी बिना धोए, पर हम तो नहीं खा सकते हैं ना, ठीक है। चलो धो के लाते हैं पहले। चल पहले टेस्ट कौन करेगा, है नैन्सी? हम इसको ये दिखाऊंगी कि हम इसको दे के नहीं रहे हैं और इसको देंगे नहीं, फिर क्या करती है ये देखियो कैसा हो रहा है, देख खा रहा है, इसको नहीं देता है, मीठा तो हो रहा है, इसको भी लग जाएंगे। मेरे मुंह में और आगे आगे आ रही है, मुंह तो नहीं दे रही है। पर थाली में नहीं छेड़ रही है ना, प्लेट में नहीं छेड़ रही है ना। मीठा हो रहा है बहुत ज्यादा, है ना। हाँ, तड़पाते नहीं, बेचारे को दे देते। अब वो प्रिया के पास आ गई थी, दिखा। अब वो प्रिया के पास आ गई, ले दे देते हैं एक पीस इसको, देखो कस खाती जल्दी, और दोबारा आएगी इधर। बार बार गई, अब भी आएगी फिर। बंद कर दे। देखो प्लेट खाली हो गई और इसको 2 पीस दिए हमने, और ये अभी भी देख रही है। अब प्लेट भी दिखा दी, देखो देख नैन्सी, खाली हो गई अब प्लेट दिखा दी ना, हो गई ना खाली। 2 पीस खाए तूने, जा अब नहीं है, जा हाथ से नहीं खराब, जा जा धूप में पड़ जा, जा। अभी भी वो बोल रही है कि 2 मुझे, बस जाओ, देख दिया उसने, अब चले गए। लाइट के तार पे आग लग गई है वो, हैं? भयंकर, इतने जोर से करा ना इसने, फट में अंदर थी, मन का क्या हो गया। हम बोल रहे हैं आगाड़ी ना आए, जल्दी जल गया, देखो उसमें ज़्यादा ही जल गया। भयंकर, तू ज़्यादा जलने लगेगा। अब लाइट वालों को करा है जरा फ़ोन, बिजली विभाग वालों को, देखते था कितने देर में आते हैं वो, तो पूरी लाइन जल के आती है यहाँ से। मुझे अभी तक हो रहा है मन में धक धक। क्यों हो रहा है? डर लग गया ना, जब पहली बार बड़े जोर से फूटा है, ऐसा लगा जैसे बम फूट गया भयंकर। वही बुझ गया भाई, बुझ गया, सीधा वहाँ से वहाँ जाता हूँ। हेलो, हो गई आग बंद अब तो। चलो फिर, चलो अब आएगा सीधा बड़ा सॉकेट। नहीं अब नहीं होगा, होगा, ये लाइट बंद हो गई, अब होएगा अभी, बड़ा सॉकेट होएगा अभी। अब नहीं होगा, लाइट भगा दी ना। अब उनको फ़ोन किया था ना लाइट वालों को, चल। तो अब उन्होंने लाइट भगाई, उसके बाद डाल रहे हैं पानी। क्या मौसम है, मैं छत के ऊपर आई हूँ कपड़े लेने के लिए। वहाँ से 3 बंदर आ रहे हैं, गांधी जी के 3 बंदर। अरे चौथी भी आ रही है एक पीछे से। दीदी आरुष की बेस्ट फ्रेंड नैन्सी भी आ गई बंदर। सुबह धोए थे मैंने, आजा। गांधी जी के 3 बंदर।
मम्मी मैं गिर जाऊंगी, थोड़ी धीरे धीरे तो चलना बनता है। चलो, जो लाइट ख़राब हुई थी और सही हो गई, क्योंकि लाइट भी चली गई थी और लाइट भी आ गई है अब, और ठीक रहे। हम तो यही सोच के परेशान थे कि कैसे होगा। इन्वर्टर तो है ऐसे भी, पर दुकान में काम होता है तो इस वजह से परेशानी हो रही थी कि क्या होगा, लाइट नहीं आएगी। तो चलो, टाइम से लाइट आ गई थी। और आज का ब्लॉग यहीं तक का। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय और राधे राधे।